तो क्या दिक्कत है? पहले मुझे माइग्रेन हाँ की सर्वाइकल भी है मुझे। हाँ जी, सर्वाइकल भी है, माइग्रेन भी। कितने टाइम से सर्वाइकल आपको? 4-5 साल से। तो ये कोई इंसिडेंस हुआ था या अचानक से शुरू हो गया? अचानक से शुरू हो गया था। अचानक से शुरू हुआ था, ऐसे कोई घटना वगैरह, चोट लगना या झटका ऐसा कुछ नहीं हुआ था? नहीं, अचानक तो से शुरू कैसे हुआ था? मतलब सो के उठे थे तब दर्द हुआ था या कुछ काम करने के बाद हुआ था? हाँ, मुझे मैं जैसे आटा गूँथ रही हूँ तो फिर मुझे हाथों में दर्द होता था, गले में। जैसे मैं थोड़ा बहुत की हूँ तो एक्सरसाइज वगैरह, तो यहाँ पे दर्द, रीढ़ हमेशा की हड्डी में दर्द रहता था हमेशा? हाँ, तो फिर मैंने वो एक्सरे करवाया था, हाँ, तो उसमें आया था मेजर सर्वाइकल। मेरे सर्वाइकल। तो दोनों हाथों में दर्द आता है? मुझे जब से माइग्रेन है, यहाँ से इस हाथों में और पैरों में। सीधे हाथ पे ज़्यादा दर्द होता है? हाँ, इधर उल्टी तरफ नहीं होता बिल्कुल भी? होता है। अभी 3 दिन से मेरे इस हाँ, 3 दिन से अभी आ रहा है। वैसे आपको सारा इधर ही रहता है, ऐसा ही है? बताओ। इसमें कुछ दर्द इसमें रहता है मुझे। अभी ट्रैवल करती नहीं हूँ, धूप में निकलूंगी और घर वापस जाऊंगी, सर में दर्द शुरू हो जाएगा। अभी जैसे धूप में आई हूँ, अभी कमर सीधी करो। कमर में भी दर्द है? कमर में दर्द रहता है। हाँ, ये कहाँ दर्द है? राइट लेफ्ट? अभी नहीं है। ये कोई दर्द नहीं है? नहीं, अच्छा। और ये अभी नहीं। ये भी कोई नहीं है? दबाने से भी नहीं आ रहा? आप अगर दवाई हाँ, दबाने से किधर आ रहा है? दोनों साइड में बराबर आ रहा है? ये भी बराबर आ रहा है? हाँ, कम ज़्यादा नहीं है कहीं पे? नहीं, और ये वाला? नहीं, ठीक है। ये भी ठीक है। राइट लेफ्ट बराबर है? थोड़ा सा है। ये बराबर है। इधर? बराबर यहाँ पे? बराबर है। ये वाला? इक्वल पेन है मुझे इधर प्रेशर से। इधर भी? इधर थोड़ा। ये ज़्यादा है? हाँ, इधर थोड़ा सा है? हाँ, ये बराबर? इधर है थोड़ा, थोड़ा सा। इधर नहीं है? प्रेशर से तो है। प्रेशर से है? हाँ, कमर में इधर रहता है, राइट में, लेफ्ट में? किस साइड रहता है दर्द? इधर ही जो लोअर में रहता है? हाँ, पीछे काफी टाइम से इनके इधर पता नहीं सूजन से भी रहता है क्या, तो ऊपर से दर्द रहता है। ये 3-4 महीने से अब ये लग रहा है। पहले मुझे ये लगता था कि चलो ये नहीं मुड़ पाती हूँ तो ये तो मेरा नॉर्मली काम कर रहा है, लेकिन अब यहाँ भी, यहाँ से प्रेशर अभी होता जो है। नीचे ट्रीटमेंट हुआ उसके बाद क्या फील हो रहा है? गर्दन हल्की हुई है? गले में तो है, ठीक है। हल्का हुआ है ना? अब सांस आई होगी, कुछ खुल गया? हाँ, हाँ, हाँ,
नीचे मुट्ठी बनाओ इसकी 20 बार मारो तो जोर से झटके से ऐसे ऐसे 1 2 3 4। हाँ जी, आप बताइए अभी क्या दिक्कत थी, कितने समय से थी और क्या क्या इलाज करा लिए, बताइए। मेरे को हाँ हाँ। मैं तो भी होम्योपैथी ट्रीटमेंट ले रही हूँ। गले में जो अटकने वाली समस्या थी उसके लिए, माइग्रेन के लिए ले रही हूँ और कॉन्स्टिपेशन के लिए ले रही हूँ। 3 चीज़ के तो लिए। कितने टाइम से दवाई ले रहे हैं? अभी वाला बीच बीच में लेते रहते हैं। कब से शुरू कर रखी है दवाइयाँ? दिक्कत कितने साल से आपको? माइग्रेन तो मुझे 2002 से शुरू है 2002 यानी कि 8-9 साल हो गया। जी। अच्छा, और सर्वाइकल? सर्वाइकल 2009। 2009 से। तो अच्छा, जो आप हमारे पास तकलीफ के लिए आई थी, अभी एक ट्रीटमेंट हुआ है, तो परसेंटेज में कहा जाए तो कितना % अभी आराम महसूस कर रही हैं आप? ठीक है, लेकिन मुझको ये जो यहाँ पे आप दबा रहे थे हाथ ऊपर नीचे, वहाँ पे मुझे थोड़ा भी रीढ़ की हड्डी में थोड़ा भी दर्द हो रहा है बीच में। तो आपका जो तकलीफ थी उसमें कितना % आराम है? ठीक है, अभी इस साइड मुझे सर में दर्द हो रहा है, धूप में निकली हूँ ना, तो ये दर्द इधर हो रहा है, अभी शुरू हुआ है। आपको पहले से अब में कितना % आराम है? 20% आराम है, 10% आराम है, 5% आराम, कितना % आराम है जो कंधा और दर्द? मुझे 50% है। 50% आपको रिलीफ है गर्दन में और कंधे में? जी। ठीक है। तो क्या लगता है आपको कि ये सब दर्द जो है नसों का, हड्डियों का, जोड़ का, क्या दवाई से संभव हो सकता है? नहीं हम्म? नहीं, दवाई से तो नहीं ठीक होगा। क्यों? मुझे जब बहुत ज़्यादा दर्द होता है माइग्रेन का, फिर लेती हूँ, फिर वो अगली बार जब दर्द होता है तो वो बहुत तेज़ी से और भर के आता है, माइग्रेन वाला दर्द। ओके।